हाय दोस्तों, आज के वीडियो में हम बनाएंगे एक पावरफुल स्मोक मशीन। तो बिना समय गवाए जल्दी से शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारी स्मोक मशीन है तैयार। तो अब मैं पूरे रूम को कर रहा हूँ स्मोगी। अब देख सकते हैं ये पूरा रूम स्मोक से भर चुका है। तो दोस्तों, इस छोटी सी मशीन ने मेरे पूरे रूम को धुएं से भर दिया है और आप इसे आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं।